क्या हुआ शिवी, तुम अभी तक सोई नहीं? नहीं। क्यों? अच्छा, मुझे कोल्ड इतना ज्यादा हो रहा है और मेरी नोज इतनी ज्यादा ब्लॉक्ड है, मैं कैसे सोऊं? भाई प्लीज आप मेरे लिए अदरक वाली चाय बना दोगे? क्यों, तेरे पास बैड कोल्ड क्यूरेटिव ऑयल नहीं है क्या? नहीं। अच्छा बहुत हुआ मोए मोए, नाउ यू सिट, मैं 2 मिनट में आता हूँ।